सुभानअल्लाह माशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन मुज़म्मिल नौरानी साहिब को के दिल को कुरान के नूर से मुनव्वर फरमाए और ये अपना हिफ्ज़ मुकम्मल कर पाए। अल्लाह इनकी उम्र में इल्म में अमल में मज़ीद बरकतें आमीन फरमाए। शरीफ ले आए, थोड़ा इतना ज्यादा गैप अच्छा नहीं है, थोड़ा करीब तशरीफ ना। पाई है मुनव्वर ने ज़या दर पे नबी के, पाई है मुनव्वर ने ज़या दर पे नबी के, आ जाए वतन ऐसी खबर कैसा लगेगा। पाई है मुनव्वर ने ज़या दर पे नबी के, आ जाए पाई है मुनव्वर ने ज़या दर पे नबी के, आ जाए वतन ऐसी खबर कैसा लगेगा। आप अगला मिसरा सुनने के मूड में नहीं है तो मैं ये पढ़ता रहूंगा, सबला मजबूत है यहाँ पे। पाई है मुनव्वर ने ज़या दर पे नबी के, आ जाए वतन ऐसी खबर कैसा लगेगा। पाई है मुनव्वर ने ज़या दर पे नबी के, आ जाए वतन ऐसी खबर कैसा लगेगा। और गौसुल वरा से पूछ ले बगदाद ये जलकर, बगदाद से तैबा का सफर कैसा लगेगा, बगदाद से तैबा का सफर कैसा लगेगा। और आ जाए मेरे घर में अगर रहमत आलम, उलमाए कराम हज़रते अल्लामा मौलाना रफीक वारिस साहिब नूरी मस्जिद के इमाम खतीब हज़रत अल्लामा मौलाना फैज़ुल हसन नूरी साहिब दीवानी मस्जिद के इमाम खतीब आप मौजूद हैं, हाफिज़ शोएब साहिब, मैं तमाम मेहमानान गिरामी को खुश आमदीद कहता हूँ। और अब बिला ताख़ीर हज़रत अल्लामा मौलाना मूसा आज़ा साहिब इंशाअल्लाह बयान फरमाएंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद, सुभानअल्लाह, मसलक के आला हजरत जिंदाबाद, सुभानअल्लाह। سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا مانع لحكمه ولا ناقص لقضائه، والصلاة والسلام على سيد أنبيائه وسند أوليائه وأحبابه المعارفين لأعدائه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. صدق الله، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال الله عز وجل في شأن حبيبه الكريم مخبرا وآمرا قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى آله الكرام الطيبين.
بارك وسلم. معزز مقتدر علماء أهل السنة، عزيزي من فيل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللہ کے حمد و ثنا نبی کریم صاحب سب تقریب بعد سے تقریب قرآن و سماع صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بارگاہ میں درود و ثنا پیش کرنے کے بعد تمام تعریفیں اس پروردگار عالم کے لیے ہے جس نے لفظ قرب سے توڑنے کی تعریف فرمائی اور درود و ثنا کی گالیاں اس مکین مقدس جنبد خضرہ کی بارگاہ میں جن کی روضہ رحمت سے آج بھی کونین کی باوقار زندگی کے تحفظ کے لیے یہ صدا عام ہے. نشان منزل مقصود ہے میری دربت نشان چھوڑتا اہل کاروں کے لیے اور عقیدت و محبت کے گلدستے نشان رہے ہوں صحابہ کرام اور شہداء اعظام کی بارگاہ میں جنہوں نے اسلام جیسے مذہب بامذہب کو نسل بعد نسل کرنا وعدہ کرنے دار وسط کی بندوں کو چون کر آپ تک پہنچایا. اور آج ہم اور آپ بہت ہی خوش نصیب ہیں کہ ہم یہاں پر اپنی محبتوں کے گلدستے اس عظیم شخصیت کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں کہ جن کا ذکر کر کے اللہ کا قرب ہمیں حاصل ہوتا ہے. یہ وہ نفوس قدسیہ ہیں کہ جن کا ذکر کر کے ہم اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں اور جن کا نام لے کر ہم اپنے مرتبوں کو بڑھاتے ہیں. اور یہ وہ نفوس قدسیہ میں سے ایک ہیں جن کے نہ صرف نام پر بلکہ ان شخصیات میں سے ایک وہ شخصیت ہے جن کا ذکر آج ہم کر رہے ہیں کہ الحمدللہ ان کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نہ صرف ایک محلہ، ایک بستی، ایک گاؤں، ایک شہر، ایک ملک بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان و وقار کی حفاظت فرماتا ہے. میری مراد شہزادۂ ابوبکر علیہ السلام، سفیر اسلام، قائد ملت اسلامیہ، قائد اہل سنت حضرت علامہ مولانا مفتی حافظ قاری امام اشراف شاہ احمد گیلانی صاحب رحمۃ اللہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کچھ سننے اور سنانے سے بیشتر اگر اجازت ہو تو چلا شاعر میں بھی پیش کروں. حالانکہ میں جب تجھے نعت کے لیے بلایا جاتا ہے تو میں تقریر نہیں کرتا اور جب تقریر کے لیے بلایا جاتا ہے تو میں نعت نہیں پڑھتا. عموماً ایسا ہوتا ہے اور نہ کہتے ہیں مانا جس کام کے لیے بلایا کام تو کر لے رہے ہیں نعت شروع کر دیتے ہیں اس لیے. لیکن چونکہ اس کا موقع ہے حضرت چند اسٹاف مجھے مل گئے تو میں ارادہ کیا کہ میں منقبت کے پیش کر سبحان اللہ حضرت کی بارگاہ میں ہے تو چار شعر ہیں ان شاء اللہ وقت بھی نہیں ہے چار شعر میں پڑھوں گا آپ حضرات امید کے میرے ساتھ میں پڑھیں چونکہ وہ کم نصیب میں سے ہے نا کہ جس ایسے ہی آیا فرمایا تھا کہ جو ہم بھی ماں ہوتے خواب کے گلشن لپٹ کے قدموں سے لیتے اتر مگر کرے کیا نصیب میں تو یہ نام مرادی کے دل لکھے تھے. جو بزرگ تھے بڑے بڑے جو بزرگان دین تھے وہ چلے گئے اور جا رہے ہیں. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے ان نفوس قدسیہ کی زیارتیں کی، ان کی صحبت میں بیٹھے اور ان کی خدمتیں کی. آج تو کروڑوں میں بھی نظر نہیں آتے. اللہ وقت ایسا تھا کہ کئی کئی کے ملک میں کئی کئی ایسی شخصیات موجود ہوتی تھی. آج تو ایسا ہے کہ پورا ملک خالی لگتا ہے. ایک بھی قیادت کرنے والا نہیں، ایک بھی رہبر نہیں، ایک بھی صحیح معنوں میں قائد نہیں. قائد تو ہیں لیکن بات وہ کیوں نہیں آ رہی جو پہلے تھی.
वो क़यादत क्यों नज़र नहीं आ रही जो पहले थी? उसकी वजह यह है कि ये जो क़ायदीन आज जो बने हुए हैं ये खुद साख्ता क़ायदीन हैं, तो वो जो थे वो खुद साख्ता नहीं थे बल्कि औलिया अल्लाह ने उन्हें क़ायम बनाया था। हुज़ूर दाता हिजरी ने गरीब नवाज ने बुजुर्गों से आज़म ने उन्हें क़ियादत सौंपी थी और बाकायदा उन्हें दुआओं के साथ नवाजा था। इसलिए वो एक होते थे लेकिन उनका चर्चा पूरी दुनिया में होता हो रहा होता था। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हो रहा है। इंतकाल हो गए इतने साल हो गए लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कहाँ पाकिस्तान कहाँ साउथ अफ्रीका, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ साउथ अफ्रीका ही नहीं बल्कि हॉलैंड यूरोप अमेरिका पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी धूमधाम के साथ प्रोसेस मनाया जा रहा है और खराज अकीदत आपके बारे में पेश किया जा रहा है। अल्लाह ताला हम सबको उनके खलूस और उनकी इखलास का सदका अता फरमाए और उनके फहम और फिक्र उनकी जो फहम थी और सियासतदानी थी हिकमत वाली थी अल्लाह ताला उसका हिस्सा हमें भी अता फरमाए। इसे आशिक ने उनके मुरीद ने लिखा है तो जो मुरीद बैठे हुए हैं वो इसका तस्वुर करें, ठीक है। और हम भी पीर के तो मुर्शिद मानते हैं, मुर्शिद के माने कई राह दिखाने वाला रविवार होता है, ठीक है। तो अपने अपने मोहब्बतों के साथ में आप उसका ख्याल करते हैं तस्वुर करते हैं आप उसको पढ़ेंगे इंशाल्लाह बड़ा लुत्फ आएगा। ऐसा मौका आता कि जहां पर थोड़ी बहुत
मामला ऐसा होता है कि एक दूसरे का मसले में चले जाए या ये हो जाए वो हो जाए। अकाइद के मामले में हजरत का ये मामला था कि फरमाते हैं कि मुसलम इमामत अपने कभी किसी गैर को नहीं दी बल्कि खुद मुसलम में तशरीफ ले जाते और मुसलम अपने पास रखते हैं। दीनी क़यादत भी आपके पास, सियासी क़यादत भी आपके पास थी अल्हम्दुलिल्लाह। दीनी और दुनिया की दोनों क़यादत अल्हम्दुलिल्लाह आपको बताने आपको अता फरमाई। सुभान अल्लाह। हिकमत थी सियासत, अगर सिर्फ सियासत हो तो आदमी ठोकरे खाता है, सियासत अगर सिर्फ सियासत हो तो आदमी ठोकरे खाता है, लेकिन जब सियासत हिकमत के साथ हो तो कामयाब होता है। अच्छा, जब सियासत आज तक तो दुनिया के लोग जो सियासत करते हैं वो अपने मफाद के लिए करते हैं, कौम के मफाद के लिए, मुल्क मिल्लत के मफाद के लिए कोई नहीं करता, वो अपने मफाद के लिए सियासत करता, चाहे कोई भी, चाहे तो बात हो पूरी दुनिया में आप देखें इल्ला माशा, कहीं ऐसा हो कि वो दीन के लिए और मफाद के लिए करे, वरना सियासत जो होती है सियासत इसीलिए कार्य की सियासत बड़ी गंदी चीज थी, क्योंकि आजकल सियासत को इस तरह से बना दिया गया। हालांकि सियासत देखा जाए तो सियासत अगर सरकार की सीरत के साथ और सरकार की सुन्नत के साथ हो तो वो सियासत की इबादत है। वो सियासत की जरूरत है, कौम को जरूरत है, मिल्लत को जरूरत है, कौम मुस्लिम को जरूरत है, लेकिन आज वो सियासत वो अपने जाती मफाद के लिए हो चुकी है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हजरत का ये मामला था कि सियासत जो है वो अपने जात के लिए नहीं बल्कि आपकी सियासत को और अपने को अपने बेगाने में उनकी वजह यह है कि आपने सियासत को महज सियासत नहीं बल्कि इस्लाम और सुन्नत के मफाद के लिए इस्तेमाल किया। इसीलिए कहते हैं दीन पर निशान है मेरे पीर नूरानी, हर किसी जमात के आप ही बने रहबर, हर किसी जमात के आप ही बने रहबर, तो आपने क्या कसम खाई कि सुभानअल्लाह नहीं बोलेंगे? कसम खाई तो ऐसी कसम की शरीयत में जायज है, आप कहेंगे सुभानअल्लाह ऐसा ना बैठे, आपसे ज्यादा बाबा जबरदस्त सुभानअल्लाह तो लोग ही लोग कहते हैं और आप इंडियन पाकिस्तानी माशाल्लाह बैठे थे और आप सुभानअल्लाह भी बड़ी कंजूसी के साथ और बुखारत के साथ कह रहे हैं आप जब तक इस महफिल में, इस महफिल में जब कभी किसी महफिल में बैठेंगे आप सुभान अल्लाह के सदाए बाबा से बुलंद लगाते रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन कहा सुभान अल्लाह और इस जो एक मरतबा सुभान अल्लाह कहता है अल्लाह तबारक व तआला उसके नाम से जन्नत में उसकी जगह पर जो उसे जन्नत में मिलने वाली एक दरख्त लगा है। जितनी मरतबा कहेंगे उतनी ही दरख्त उतना ही बड़ा था आपका जन्नत में, क्योंकि जन्नत जो है चकिया मैदान है, इन्ना जन्नत तियान, इन्ना जन्नत तियान, जन्नत जो फ्लैट लैंड है, आपको जो हुजरा मिलेगा जो कमरा मिलेगा जिसकी लंबाई चौड़ाई तो बहुत बड़ी है लेकिन बिल्कुल सादा है जमीन, अब आपको सजाना है संवारना है डेकोरेट करना है तो अच्छी अच्छी आपको डेकोरेशन की तो आदत है माशाल्लाह, तो आप जन्नत को भी डेकोरेट करते हो और कैसे करेंगे सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह इसकी सदाएं अलग करते रहे और अपने जन्नत में जो अपने जन्नत को सजाते रहे। इंशाअल्लाह हम नहीं कहूँगा।
अब आप खुद ही समझ गए हैं आप जो है अपने बाबा से बोले सुभान अल्लाह कहें। लेकिन हजार से कमाने के लिए उसे बड़ी परेशानी से गुजरना पड़ता है।
इनके अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। लेकिन जो बंदा इन आजमाइश पर मुसीबत पर सब्र करता है अल्लाह सुभान व तआला ने रेज स्टेटस अल्लाह तबाराक व तआला उसके मर्तबों को बुलंद करता है سبحان الله سبحان الله الله تبارك ولقد فتنا الذين من قبلهم اے لوگو تم سے پہلوں کو بھی آزمایا گیا انہیں آزمائش میں ڈالا گیا اس لیے نہیں ڈالا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں جانتا اللہ تبارک و تعالیٰ علیم و خبیر ہے سب جانتا ہے سبحان اللہ اللہ کے علم میں سب ہے کون کیا کرے گا کون جنتی ہے कौन जहन्नमी है कौन सुअदा में शुमार होता है इसका शुमार सुअदा में है सआदतमंद है और कौन बदबख्त है रब्बुल जलाल व सईम है लेकिन ये आजमाइशों में इसलिए डालता है वलकद फतना अल्लजीना मिन कब्लिहिम फलयअलमन अल्लाहु अल्लजीना सदकू व लयअलमन अल्काज़िबीन ताकि लोगों पर जाहिर हो जाए कि कौन सच्चा है कौन झूठा है सुभान अल्लाह लोगों को बताना मकसूद लोगों को बताना मकसूद है कौन सच्चा है कौन झूठा है जो अल्लाह के मुकर्रर बंदे होते हैं देखिए कोई अपने आप से अल्लाह का वली या अल्लाह का मुकर्रर नहीं बनता जब तक कि अल्लाह तबारक व तआला अपना खास फज़ल सुन रहा है ऐसे नहीं बनता याद रखिएगा आप ये समझ रहे हो मैं नमाजों में नमाजें पढ़ूं और मैं अल्लाह का मुकर्रर बन जाऊं वो नहीं सकता अल्लाह अल्लाह की जानिब से अल्लाह ना मिले अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला है نسبتیں مضبوط ہونی کرنی پڑے گی آپ اولیاء اللہ کے سامنے زانہ تک کو تہہ کرنا پڑے گا ان کی خدمتیں کرنی پڑے گی ان کی چوٹیاں سیدھی کرنی پڑے گی اور اس کے بعد وہ ظاہر و باطن کو سوال کر پھر وہ قوم کے سامنے آپ کو پیش کرے گا اور پھر جب وہ پیش کریں گے ظاہر میں تو ایسا ہوا کہ آپ کی 10 سالہ زندگی ہے لیکن وہ 10 سالہ زندگی آپ کی ایسی ہوگی کہ آپ دنیا سے رخصت کر جانے کے بعد بھی 1000 سال تک آپ کا چرچا ہوگا 1000 سال تک آپ کا ذکر ہے آپ دیکھیں ملاحظہ کریں سبحان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی 23 سالہ زندگی ایک اعلان کو بولتے ہیں آپ دیکھیں 23 سالہ زندگی 23 سال میں 13 سال تو ظلم کو برداشت کرتے ہوئے مکی زندگی مصیبتوں کو برداشت کرتے ہوئے گزارا اور 10 سال کی مدنی زندگی ہے لیکن سبحان اللہ 10 سال زندگی کیسی آپ دیکھیں کیسی اولیاء اللہ کی سیرت پر آپ نظر رکھیں آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ کیسی زندگی ہے کیونکہ اولیاء اللہ جب علوم دنیا سے فارغ ہوتے ہیں تو طریقت کے علوم کے لیے بلکہ اس شریعت کی علموں کو مزید مذکر اور آراستہ کرنے کے لیے وہ اولیاء اللہ کی صحبت میں جاتے ہیں امام شاہ قرآنی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ 17 رمضان مبارک کو آپ کی ولادت ہوئی آپ 8 سال کی عمر میں محض 8 سال کی عمر میں آپ نے پورا قرآن حفظ کروا لیا سبحان اللہ آپ کی کیا بات ہے آپ ایسے گھر میں پیدا ہوئے جو کہ فیضان اعلی حضرت اور فیض اعلی حضرت لے کر چل رہا سبحان اللہ خلیفہ اعلی حضرت مبلغ اسلام سبحان اللہ جب کسی گھر میں ایک باپ نیک ہوتا ہے توجہ چاہوں گا جب کسی گھر میں اگر ایک باپ اگر نیک ہوتا ہے نا ایک شخص نیک ہوتا ہے بولنا بڑا آسان ہے نا لیکن عمل کرنا اور نیک ہونا ایک بہت بڑی چیز بہت بڑا چیلنج ہے لوگ آپ کو نیک مانیں گے ایک الگ ڈسکشن ہے لیکن آپ کا نیک ہونا اور آپ یہاں پر اپنے دل میں مطمئن ہونا یہ بڑی چیز ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھ رہے ہیں ہم تو لوگ ہمیں نیک سمجھتے ہیں لیکن ہم تو کو نہیں جانتے لیکن جو نیک ہوتے ہیں صحیح معنوں میں جو اللہ کے مقرر بندے ہوتے ہیں ایک بندہ اگر گھر میں نیک ہو گیا اس کا فائدہ کتنا بڑا آپ نہیں جانتے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے اور آپ کی نسلیں اسے فائدہ اٹھائیں اور آپ کی نسلیں آپ کی نسلوں میں دین اسلام رہے اور قائد اہل سنت رہے اصول اور نظریے پر رہے ہمارے بچے نیک رہے ہمارا گھر ہمارا خاندان نیک
आपको नेक बनना पड़ता है, और नेक जो बन जाता है, सूरह नूह की जो आयत है वामल गुलाम फकान गुलामन यतीमन फकान तब रसूलुल्लाह फकान अबुमा सालिहा फकान अबुमा सालिहा। हजरत खजर और हजरत मूसा ने दो गुलामों की जमीन जो दीवारें खोल गई थी उसकी आपने मरम्मत फरमाई, तामीर फरमाई, अपने पैसे डाले, गांव वाले ने पैसे नहीं दिए, अपना पैसा खर्च कर दिया, गांव वाले ने पानी तक नहीं दिया, खाना तक नहीं दिया, पानी तक नहीं, ना कोई ताजीम की ना तकरीम की, दे नेवर रिस्पेक्टेड नथिंग, दे नेवर डू फॉर देम, बट स्टिल से ना खजर दे पुट द ऑल मनी एंड दे बिल्ड द वॉल एंड एवरीथिंग। व्हाई? अल्लाह सेज वकाना अबूहुमा सालिह, उन दोनों का जो बाप था वो नेक था, बाप के नेक होने की वजह से अब उस दीवार के नीचे खजाना रखा होता ताकि कोई आकर खजाना ना ले जाए और उनका हक कोई दूसरा ना छीन ले, उनकी दौलत पर कोई दूसरा काबिज ना हो जाए। हजरत खजर और मूसा ने दीवार की तामीर करवाई। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि अबूहुमा से मुराद उनका जक्को बाप नहीं था, हकीकी बाप नहीं, वो बाप नहीं, बल्कि फरमाते 7 या 14 पुश्त पहले कोई नेक इंसान के खानदान में गुजरा, कोई नेक शख्स गुजरा, उसकी नेकी का सिला 7 वर्षों बाद या 14 वर्षों बाद इन दो लड़कों को। अब जिसका बाप सिंधा के नेक हो बल्कि आगे का रब्बा नहीं हो, खलीफा आला हजरत हो, मुबल्लिगे इस्लाम हो, सफीर मदीना सफीर इस्लाम हो, और यानी फुल पैकेज इल्म अमल तक्वा अखलाक पर जाहिर बातिन हर चीज से सकीरी आला हजरत के तरबियत क्या था। आप सोचे सकीरी आला हजरत का तरबियत क्या था, खलीफा हो, अब उनके घर का बच्चा पैदा हो रहा है उस वक्त और शहादत बुलाने के लिए दौड़ रहा। 8 साल की उम्र में आपने हिस्स किया सुभान अल्लाह, लेकिन वालिद ग्राम की तरबियत थी, आपने दरस निजामिया अरबी के तालिब तो वही मुकम्मल की, लेकिन उसके बाद में दरस निजामिया इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से भी आपने हासिल किया और दार अरबिया से दरस निजामिया आपने मुकम्मल किए और दरस निजामिया इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से तालीम अरबी इंग्लिश वगैरह की तालीम हासिल करते हुए साथ ही साथ दरस निजामिया मुकम्मल किया और दरस निजामिया की तकमील पर आपकी जो दस्तारबंदी हुई है, दस्तारबंदी जो होती है तो बुजुर्गों को बुलाया जाता है ताकि जो बुजुर्ग अपने हाथों से दस्तार पहनाते हैं उनका फैज उस फारिग आलिम पे जारी हो जाए। अल्लाह हू अकबर। आपके दस्तारबंदी के मौके पर वालिद ग्रामी मुबल्लिग इस्लाम तो मौजूद थे, साथ साथ शहजादे आला हजरत आपने शरिया से किया तालीम हासिल की और साथ ही साथ गुलाम जीरानी मेरठी रहमतुल्लाह तआला से आपने तालीम हासिल की और आपको मेरठी से भी करा जाता है, भले रसाम को मेरठी कहा जाता है, बाद में आपने हिजरत की लेकिन मेरठी कहा जाता है क्योंकि आप मेरठ में पैदा हुए। मेरठ ये यूपी का एक शहर है, मुरादाबाद के पास मेरठ मुरादाबाद का है, बहुत ही पुराना शहर है, असल वहां के है, लेकिन सुभान अल्लाह दरस निजामी की तकमील के बाद अपने वाले ग्रामीण की तरबियत हासिल करते हुए आपने भी ऐसे कारनामे अंजाम दिए कि आधे घंटे और एक घंटे के अंदर हम आपकी सीरत को बयान नहीं कर सकते। अब्दुल मजीद भाई हैं वाले मौजूद हैं और दूसरे हजरात के बुजुर्ग होंगे जिन्होंने आपको देखा होगा, आपकी सोबत हथियार नहीं हो, वो जानते हैं कि हजरत का मकाम क्या था, सियासत दी दुनिया में सियासत करते हुए
अपने दामन को किस तरह से बचाना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। और इमाम मुस्लिम से फरमाया है बेनिशान का निशान मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम हो जाए। जब अपने दामन को दावदार नहीं होने देता और अल्लाह उसके रसूल की रिजा के लिए कोई काम करता है तो अल्लाह तबारक व तआला अगर जो उसकी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, परेशानी का सामना करना पड़ता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उसे कभी जलील और रुसवा नहीं फरमाता बल्कि अल्लाह तबारक व तआला उसे इज्जतों से नवाजता है। दुनिया में भी उसकी इज्जतें होती हैं और आखिरत में भी उसकी इज्जतें होंगी। दुनिया में भी अल्लाह तबारक व तआला उसे आला मकाम अता फरमाता है और आखिरत में भी अल्लाह तबारक व तआला आला मकाम अता फरमाता है। एक बात एक सुन ले, आप भी जो दीन का काम करते हैं अल्लाह तबारक व तआला के अनवार और तजलियात के साए में होते हैं, सुभान अल्लाह, और गैब से उन्हें इल्हाम होता है, सुभान अल्लाह, गैब से उन्हें इल्हाम होता है। इल्हाम किसे कहते हैं आप होता है कि अल्लाह की तरफ से इशारा होता है, अल्लाह की तरफ से इशारा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पिछली उम्मतों में अगर ऐसा कोई था जिसके ऊपर इल्हाम होता था जिसके अल्लाह की तरफ से इशारे होते थे, तो फरमाया मेरी उम्मत में उमर है, सुभान अल्लाह, मैं मेरी उम्मत में उमर है। क्योंकि ऐसे मशवरे आते थे जैसे कि वही अल्फाज कुरान पाक के अल्फाज होते हैं, क्योंकि आईन वही के मुताबिक मशवरे दे रहा, उन्हीं अल्फाज के साथ वही का नासिर होना, ये अल्लाह की तरफ से इल्हाम होता है। ऐसे अल्लाह के अच्छा जो चीजें सहाबा इकराम में या जो जो फजीलतें इकरामतें अल्लाह तबारक व तआला ने जो जो एजाज अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अंबिया को अता फरमाया उनकी उम्मतों को भी उसका मजहर बनाया, और हमारे नबी को जो जो फजीलतें अता फरमाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को भी उसका मजहर बनाया, उन साहब का मजहर बनाया, उन खसाइस का मजहर बनाया, उन शमाइल का मजहर बनाया, उन फजीलतों का मजहर बनाया। और ऐसी ऐसी करामतें जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मौजजात के तौर पर जाहिर हुई अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुहम्मदिया में इसी करामत का सुरूर किया। ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि आप ये सोचें कि हजार साल पहले ऐसी करामतें होती थी अब जो है ना सब साल पहले कैसे हो, ऐसा नहीं। ठीक है, करामतें जो है अल्लाह नबूवत का दरवाजा बंद हो चुका है, विलायत का दरवाजा कयामत तक खुला हुआ है, तो कयामत कि करामतों पर हमारी नजरें होती हैं। हम तो ये सोचते हैं कोई करामत दिख जाए, हजरत के कदम पड़ते ही मेरे घर का काम हो गया, सुभान अल्लाह, बहुत बड़ी करामत, हजरत के आते ही मुझे एक अच्छा बहुत बड़ा कंसाइनमेंट आ गया, मिल गया, हजरत की करामत। क्योंकि हमारी सोच महदूद है, हमारी सोच दुनिया तक महदूद है, दुनिया में मफाद तक हमारी सोच है, इसलिए हमारे लिए बहुत बड़ा फायदा होता है लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है। करामतें जो है वो वलियों के नजदीक करामतों की कोई हकीकत नहीं है, कोई हैसियत नहीं है, क्योंकि करामत विलायत का 17वां दर्जा है। करामत कभी इरादी तौर पर भी साजिश होती है, करामतों का जुहूर या सुबूत इरादी तौर पर भी होता है, गैर इरादी तौर पर भी होता है, और करामतों की कोई अहमियत नहीं है। ये नहीं कि करामत दिखा कर वो समझता है बहुत बड़ा, हमने बहुत बड़ा काम किया, ना, बल्कि विलायत का 17वां दर्जा करामत है, और विलायत का सबसे पहला दर्जा इस्तेफावत है। किसी ने फरमाया कि इस्तेफावत का फौकल करामा, अगर किसी के अंदर आप देखते हो कि हक कोई बेबाकी एलाए कलमतुल हक को बुलंद करना जालिम और जाहिल बादशाह के सामने, इससे बड़ा कोई इशारा नहीं, इससे बड़ी कोई करामत नहीं, इससे बड़ी कोई इस्तेफावत नहीं। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रजी अल्लाह तआला ने आप औलिया अल्लाह की जिंदगी को देखिए, अपने अपने वक्त के मुताबिक, अपने अपने मर्तबे के मुताबिक इन औलिया अल्लाह ने मुखों से खुदसिया ने इलाए कलम के हक बुलंद किया, आवाजें उठाई, जेलों में गए, मुसीबतें बर्दाश्त की, तकलीफें उठाई, किसके लिए उठाई, ताकि हमारा और आपका ईमान महफूज हो जाए। हम तो ऐसे हैं कि थोड़ा बहुत किसी को जुकाम और सर्दी हो जाता है तो हम मस्जिदों से दूर हो जाते हैं, थोड़ी सी तकलीफ आती है तो हम दिल से दूर हो जाते हैं। ये इनका जो जिक्र हम कर रहे हैं इसलिए कर रहे हैं ताकि इनकी सीरत से हम कुछ हासिल करें,
और इतनी सारी क्वालिटियां जो इनके अंदर थी, उन क्वालिटियों को देखकर कुछ एक दो क्वालिटियां आप अडॉप्ट करें, सीखें और उसको अमल करें। और एक बात है, ऐसा नहीं कि वो आप ये कहेंगे नहीं नहीं वो तो हजरत थे, हम क्या कर सकते हैं, हम तो कमजोर लोग, ऐसा नहीं। इन्नमा ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। आपकी हालत उस वक्त तक नहीं बदलेगी जब तक कि आप खुद अपनी हालत बदलते हैं। आपको बदलना होगा, आपको चेंज करना होगा, अपने आप को बदलना होगा। इसीलिए हर किसी को कोशिश करनी चाहिए, हक की आवाज पर बल नहीं कर सकता है, कम से कम हक का साथ। आज आप देखें कायदे अहले सुन्नत के इंतकाल के बाद से अब तक पूरे पाकिस्तान में, बल्कि हिंदुस्तान का जो फुकदान पड़ रहा है, हिंदुस्तान का जो फुकदान है, इतना बड़ा मुल्क है, इतने ज्यादा फितने और सियासत वहां पर मुसलमानों के अंदर इतनी ज्यादा परेशानी है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर भी आप देखें, जब से आपका विस्तार हुआ अब तक कोई ऐसा एक कायद नजर नहीं, एक कायद नहीं है जो इखलास के साथ, इस्तेकामत के साथ कौम को कुछ दे, कौम की क़यादत करे। आपने कई मुनाज़रे किए कादियानियों के साथ, कई मुनाज़रे किए, आपको तो कादियानियों ने लाखों रुपयों का आपको, बल्कि 1 करोड़ भी आता है, बल्कि उस वक्त का समझ लें तो अब तो अरबों रुपये हो गए, अरबों। लेकिन बात तो वही है ना, अब हमें क्या कोई गिराएगा, हर सहारा गले लगाएगा, हमने खुद को गिरा दिया है वहां गिरने वाले जहां से। लेकिन आपने सोचा नहीं किया, और उनका डिमांड क्या था, लाहौर के लोग थे, उनका डिमांड ये था कि हम उसे नबी नहीं मानते, मुझे दिन मानते हैं, हम मिर्जा बदान का क्या है, हम नबी नहीं मानते, हम सब कुछ नहीं मानते हैं, तो आपने हमें भी काफिर क्यों करार दिया। अल्लाह अकबर। शरीयत का यही हुक्म है कि जो कोई नबूवत का दावा करे उसे मुजद्दिद तो बहुत दूर की बात है, उसे मुसलमान भी नहीं समझ रहे। तो आपने उसे मुसलमान भी समझा, मुजद्दिद भी समझा, तो तुम भी काफिर। मनशा कभी कुफरी वाजा भी फकत कफर वाला मामला होता है, उसके लिए काफी हो रहे हैं, उसके नाली होने में कोई शर्त से बात नहीं। और आपने जो उनको भुलाया, लाखों रुपया करोड़ों रुपया आपको दे रहे थे, लेकिन आपने ठुकरा दिया, क्योंकि जो बिक गया हो, जिसको रसूलुल्लाह ने खरीद लिया हो और जिसको रसूलुल्लाह ने चुन लिया हो, उसको कोई दुनिया की ताकत खरीद नहीं सकती। इसलिए जरूरी है कि इंसान ऐसे ही होता है, जब बुजुर्गों की सोहबत में होता है, सही नमस्कार की शाह है, सदर शरिया है, अलामा नई मुफ्ती मुरादाबाद की है, अलामा गुलाब जिलानी बैठी है, शाह सिद्दीकी बैठी है, सुभान अल्लाह, इन बुजुर्गों ने दस्तार जब बांधी है तो क़ियादत और रहबरी में ताज आपको सर पर पहना है। तो अल्लाह तबारक तआला इन लोगों से कुछ किया कि सबसे उन्हें वो मकाम अता फरमाया कि रहती दुनिया का कोई नाम है। ये वो जात सुभान। कई ऐसे मुनाज़रे हुए जैसे मैंने अर्ज किया कि मुझे बता दीजिए कब खत्म करना है, ताकि मैं अपने वक्त पर रहूं, वरना बातें होती रहेंगी। और जी 2 मिनट रह गए, चलिए जज़ाकअल्लाह खैर, आपने इशारा फरमा दिया, ईशा की अज़ान के लिए जमात सवा सात, चलिए ठीक है, जमात सवा सात बजे तो 12 मिनट रहने पर 10-7 मिनट इंशाल्लाह तआला खत्म करेंगे। ठीक है, ठीक है, मेरे सुभान अल्लाह, मेरे सुभान अल्लाह। आपकी जिंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह आपने पाकिस्तानी के मेरे साथ ज्यादा बैठे हुए, मुझसे ज्यादा आप जानते हैं हजरत ने किस तरह से किया था। आप 1972 तकरीबन से लेकर रहती दुनिया, जब तक आप हयात रह सके, आपने उलमाए अहले सुन्नत और मैं तो कहूंगा कि जमात अहले सुन्नत उम्मत मुहम्मदिया की आपने क़ियादत फरमाई, और क़ियादत ऐसी फरमाई, और आपका मामूल भी ये था, हाजी साहब आपने देखा होगा हजरत को कि
सियासत के साथ साथ तहज्जुद गुजारना, रातों में कुरान को खत्म करना, कुरान की तिलावत भी करना। यहां सियासतदार को तो वक्त नहीं होता है, वो नमाज पढ़ लेते हैं। और इबादत का यह आलम था हजरत का कि तहज्जुद गुजारते थे, कुरान पाक की तिलावत कसरत से किया करते थे। हमने भी देखा हजरत की तिलावत कलाम जी को क्या आप तहज्जुद में पढ़ाते, किस तरह से पढ़ाते थे अंदाज। और रोब ऐसा था कि जिस महफिल में जिस मजलिस में चले जाते थे सदर मजलिस में निकल रहा या रोब, यानी ये रोब जो ना इसे बॉडी से नहीं होता है, ये रोब बनाने से नहीं होता, एक्टिंग करने से नहीं होता, ये रोब जो होता है अल्लाह तबारक व तआला की अता होता है, तबारक व तआला की अता होती है। इसलिए अखबार ने कहा था नहीं मिलता ये बादशाहों के खजाने, दिखने में ये फकीर और सादगी में होते हैं लेकिन रोब ऐसे होता है अल्लाह करो चला कर। मिर्जा नासिर के बारे से मैंने पढ़ा कि जब उसको हजरनामा पढ़ना चाह रहा था कि उसी वक्त में हुए परिंदे ने आकर ऊपर से उसकी उम्र कर दी, और उम्र ऐसा होता नहीं था, ये भी अल्लाह का जिक्र करावत, ये भी करावत है। तो करावत देखने वालों के लिए ये करावत है, लेकिन जो इस्तेखावत देखने वाले हैं उनकी इस्तेखावत ये है कि सुभान अल्लाह आपने कभी बातिल के आगे सर नहीं झुकाया, आपने कभी बातिल के आगे सर नहीं झुकाया, आपने कभी उसूल और नजरियात पर कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। अहले सुन्नत के अकायद को आपने बबांगे तोहफा कहा, ऐलान किया, और इसी तरह से भी आपने उसूल और अकायद और नजरियात पर आपने कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। हाँ, अगरचे मिल्लत इस्लामिया को एक जगह मुतहिद कर दिया, आपसी इख्तलाफात अपनी जगह पर रहते हुए एक प्रेजेंटेशन गवर्नमेंट के सामने आपने पेश किया, वो आपकी दूरंदेशी थी और वो आप ही कर सकते थे, उसके बाद आज तक किसी ने नहीं किया, क्योंकि वैसा रहनुमा और कायद मिला है, वैसा कायद और रहनुमा मिला है जो न कि सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आप देखते हैं हजरत का काम जो है आपके वर्ल्ड इस्लामिक मिशन जो आपने शुरू किया, आज बड़ी बड़ी तंजीमें जो दुनिया भर में काम कर रही है, नाम नहीं लेना चाह सकता है, बड़ी बड़ी तहरीकें, बड़ी बड़ी तंजीमें जो काम कर रही है, ये सदका इनको से इन्होंने एस्टेब्लिश किया वर्ल्ड इस्लामिक मिशन के नाम पर। और हॉलैंड, यूरोप, यूके, मॉरिशस, वहां अफ्रीका, पूरा अफ्रीका ले लें, सुरिनाम, वेस्ट इंडीज, यानी मशरिक से मगरिब, शिमाल से जनूब आपने सफर किया, बर्रे जमीन से लेकर अमेरिका तक सफर किया, और आपने वर्ल्ड इस्लामिक मिशन के सेंटर से कायम किए, उसके मातहत उसके बैनर के तहत मस्जिदें कायम की, और उलमा का एक जाम साथिया पूरे यूरोप और अमेरिका और पूरे बड़े बड़े उलमा अल्लामा फजल समाज में साथ हैं, बद्रुल कादिर साहब मिलेंगे, फरोगुल कादिर साहब मिलेंगे, बड़े बड़े उलमा यूरोप में देखे हैं, इंग्लैंड में देखे हैं, वेस्ट इंडीज में देखे हैं, हर जगह ये मिशन था, ये फिक्र थी कि हमारे अहले सुन्नत के उलमा हर जगह पर पहुंचे और अकायद नजरिया लोगों की उम्मत मोहम्मदिया के अकायद नजरिया की हिफाजत, एक दो कामों का बयान करें, एक दो मस्जिदों का बयान करें, एक दो ऑर्गेनाइजेशनों का बयान करें, ऐसे सैकड़ों करोड़ आपने मस्जिदें सेंटर आपने पूरी दुनिया में, आप देखिए ना, एक शख्स है एक बड़े भाई है, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान की ये नहीं बल्कि पूरी दुनिया की है, ऐसे मोहम्मद इस्लाम थे आपके वाले थे, एक शख्सियत, एक बड़े भाई, लेकिन आप देखें पूरी दुनिया में उन्होंने काम किया, जहां जहां गए हजारों की तादाद में क्रिश्चियन को मुसलमान किया, और एक होता है अवाम को मुसलमान करना, अवाम को मुसलमान करना बड़ा आसान है, लेकिन पास्टरों को पादरियों को आपने मुसलमान किया, जो प्रीस्ट होते थे उनको मुसलमान किया, बहुत सी बातें हैं कहने को तो बहुत कुछ है, लेकिन ये किस्से जितने भी ना तमाम है जो कुछ बयान हुआ बाबा जदाद था, और हम ये दुआ करते हैं कि आप रहमत करीम पर कुर्बानी करें, हश्र तक शान करें, नाज़ बरदारी करें, फला
अल्लाह आप सबको के फैजान से मुस्तफीज फरमाए और उनके मिशन को आगे बढ़ाने की तौफीक अता फरमाए। एक मिशन जो उन्होंने दिया उस मिशन को लेकर आगे बढ़े, जो यहाँ पर माशाल्लाह एक सेक्टर है, एक सेक्टर माशाल्लाह आपको ऐसे सैकड़ों सेंटर और सैकड़ों जिस तरह से मिशन लेकर चले थे, उन्होंने एक जाल बिछाया था, आप भी इसको आगे बढ़ाए, हम मिलकर इसको आगे बढ़ाए और एक मुत्तहिद होकर आपने काम किया। इंडिया से वाटरमार्क को आपने लिया, ये नहीं थे कि पाकिस्तान से आ गए पाकिस्तान में हिजरत कर देगा हम इंडिया से ताल्लुक नहीं, ना इंडिया के वाटरमार्क को आपने साथ में लिया, अल्लाह के साथ में लिया, पाकिस्तान के वाटरमार्क को आपने साथ में लिया, दूसरे वाटरमार्क को साथ में लेकर मुल्कों का दौरा किया, पूरे दुनिया का दौरा किया मिशन के तहत आपने काम किया। और ऐसा नहीं था कि वो नजरानों पर काम करते थे, ये नहीं था कि दावतें दी जाती थी वो जाते थे, उन्हें लिफाफे मिलते थे और लिफाफों पर उन्होंने काम किया। अगर लिफाफों पर काम किए होते तो आज उनका चर्चा में यहाँ बैठ कर नहीं करते, अल्हम्दुलिल्लाह। तो उन्होंने जो भी काम किया वो इखलास के साथ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.